नमस्कार दोस्तों, एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपका अपने YouTube चैनल गुरुवर जी के में। जी हाँ दोस्तों, तो एक बार मैं फिर से हाजिर हूं आप लोगों के लिए लेकर एक नई वैकेंसी की जानकारी। असल में इस वैकेंसी की जानकारी मैंने लगभग एक हफ्ते या फिर 10 दिन पहले ही दे दी थी कि यह वैकेंसी आने वाली है यूपी PCL यानी कि उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड में एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की। यह टोटल जो पोस्ट थे इसमें 1033 यानी कि बहुत बढ़िया पोस्ट निकाली गई हैं इसमें। और सबसे बड़ी बात यह है कि यूपी PCL में अधिकतर जो वैकेंसियां निकलती हैं वो सभी की सभी टेक्निकल वैकेंसियां रहती हैं, लेकिन इसमें जो यानी कि जो यूपी PCL के लिए एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए जो योग्यता चाहिए वह सामान्य ग्रेजुएशन चाहिए किसी भी विषय से। तो ये सबसे बढ़िया चीज़ है। बात करते हैं कि फॉर्म कब से भरा जाना प्रारंभ होगा। तो आज से फॉर्म भरा जाना प्रारंभ हो गया है, यानी कि 19 अगस्त 2022 से लेकर 12 सितंबर 2022 तक इसके फॉर्म को आप भर सकेंगे। इसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया था, तो मैंने लगभग सारी चीज़ें पहले ही बता दी थी पहले की वीडियो में। लेकिन यह वैकेंसी आई है तो बहुत सारे अभ्यर्थी उस समय वीडियो नहीं देख पाए थे, तो मेरा दायित्व बनता है कि मैं फिर से उन्हें इसके बारे में बताऊं ताकि उन्हें सही जानकारी हो सके और सही से अपने पेपर की तैयारी भी कर सकें वो, और वो खुद को भी आकलन कर सकें कि क्या वह इस फॉर्म को भरने योग्य हैं या नहीं है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। आपके स्क्रीन पे सारी चीज़ें प्रदर्शित होंगी कि जो भी इसके नोटिफिकेशन निकाले गए हैं उसमें से जो मुख्य बिंदु आपके लिए मैंने छांट लिए हैं। तो चलिए आइए उसको देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो वैकेंसी निकली है वो विद्युत सेवा आयोग की तरफ से निकाली गई है, जिसका नाम है कार्यकारी सहायक यानी कि एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की। इसमें देखिए जैसा कि मैंने बताया कि कुल 1033 पद हैं, तो इसमें अनारक्षित की 416 पद है, EWS की 103 और पिछड़ा वर्ग की 278 पोस्ट हैं, और अनुसूचित जाति की 216 और अनुसूचित जनजाति की 20। स्टार यहाँ पे इसलिए लगा हुआ है अनुसूचित जनजाति में क्योंकि इसमें जो 8 रिक्तियाँ हैं वह जनजाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए बैकलॉग वैकेंसियाँ बची हुई हैं पहले की, तो उनका है, यानी कि वो भी शामिल है इसी 20 में। चलिए हम बात कर लेते हैं आयु की। तो आयु यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आयु इसमें 21 से 40 वर्ष मांगा जा रहा है। तो इसमें जो आयु मांगा जा रहा है वह 21 से 40 साल मांगा जा रहा है। और कब से मांगा जा रहा है, जिसमें बताया गया है कि 1/1/2022 यानी कि 1/1/2022 यानी कि 1/1/2022 को आपकी उम्र 21 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 40 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। यदि इसके बीच में आपकी उम्र है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे SC ST और OBC कैंडिडेट्स को 5 साल की छूट भी मिल रही है, यानी कि वह 45 साल तक इस फॉर्म को बड़े आसानी से भर सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि आगे क्या बताया गया है इस वैकेंसी के बारे में। यहाँ पे बताया गया है कि अनिवार्य अर्हताएँ क्या क्या है। तो इसमें 2 ही अर्हता बताया गया है। पहला तो आप लोगों का जो शैक्षिक अर्हता चाहिए, इसमें स्नातक चाहिए। स्नातक चाहिए किसी भी विषय से, चाहे आप BA किए हों, BCom किए हों, BSc किए हों, BTech किए हों, फलाना धमकाना कुछ भी किए हों, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। स्नातक आपके पास होना चाहिए। और दूसरी चीज़ इसमें जो मांग रहा है वह हिंदी टाइपिंग। हिंदी टाइपिंग कितना मांग रहा है, 30 शब्द प्रति मिनट, यानी कि हिंदी टाइपिंग आपको 30 शब्द प्रति मिनट आपकी हिंदी टाइपिंग होनी चाहिए। यह अनिवार्य है। आपको इंग्लिश टाइपिंग भी चाहिए। इसमें आप देखेंगे इंग्लिश टाइपिंग आपका मांगा है 35 शब्द प्रति मिनट। ये अनिवार्य नहीं है। अभी मैं इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा जब इसके चयन प्रक्रिया के बारे में हम बात करेंगे, तो अभी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए चयन प्रक्रिया दिया हुआ है। चयन प्रक्रिया में इसमें बताया गया है कि चयन लिखित एवं टंकण परीक्षा के आधार पर होगा। लिखित परीक्षा CBT का प्रश्न पत्र 2 भागों का होगा। प्रश्न पत्र हिंदी एवं अंग्रेजी 2 भाषाओं में होगा। प्रथम भाग की लिखित परीक्षा CCC स्तर का कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित एक प्रश्न पत्र होगा, जिसमें 50 प्रश्न आएंगे और 1 अंक सबका होगा और 50 अंकों का होगा। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 1/4 अंक काट लिए जाएंगे। चलिए ठीक है। और उसके बाद इसमें बताया गया है कि इसमें कम से कम 20 अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। हाँ, तो यहाँ पे देखिए। और दूसरा जो भाग है इसमें कंप्यूटर के बाद जो दूसरा भाग होगा पेपर का, उसमें आप लोग का सामान्य अध्ययन, तार्किक ज्ञान,
सामान्य हिंदी और अंग्रेजी के प्रश्न इसमें पूछेंगे। 25, 45, 55 और 55 क्वेश्चन आएंगे इसमें। तो आइए इसमें समझ लेते हैं कि थोड़ा सा ऑनलाइन पेपर इसका देखिए, जो इसका जो चयन का आधार होगा आपका, तो आइए देखिए थोड़ा समझ लेते हैं कि इसका जो चयन का आधार होगा वो 2 आधारों पे होगा। एक तो आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, यानी कि CBT एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। और दूसरा आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। CBT के बारे में बात करते हैं सबसे पहले हम। CBT इसमें ऑनलाइन होगा और जो आपका प्रश्न पत्र होगा वो 2 भागों में बटा रहेगा। पहला प्रश्न पत्र जो होगा, यानी कि पहला प्रश्न पत्र नहीं, पहला भाग जो होगा उसमें 50 क्वेश्चन दिए जाएंगे CCC लेवल के, यानी कि कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न रहेंगे। 50 क्वेश्चन रहेंगे, 50 नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन जो होगा 1 नंबर का होगा। माइनस मार्किंग की बात करें तो 1/4 इसमें माइनस मार्किंग भी है। लेकिन आपको समझना होगा कि जो पहला भाग है इसका यह क्वालिफाइंग नेचर का है, यानी कि 50 में से 20 नंबर आप लोगों को प्राप्त करना होगा क्वालिफाई करने के लिए। आप समझ लीजिए कि इसका जो पहले का जो योगदान होगा वो केवल आप लोगों का क्वालिफाइंग नेचर का है, यानी कि इससे आप लोगों का कट ऑफ नहीं तैयार किया जाएगा। आप लोगों का जो कट ऑफ होगा वो पेपर के भाग 2 से तैयार किया जाएगा, जिसमें हिंदी, रीजनिंग, इंग्लिश वो सब आएंगे। ये जो होगा वो 50 नंबर का होगा और इसमें न्यूनतम आपको जो नंबर पाना होगा वो 50 में से 20 यदि आप लाते हैं तो आप क्वालिफाई माने जाएंगे। यदि 20 नंबर नहीं ला पाते हैं तो आपका आगे आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वो जांच ही नहीं किया जाएगा, आपका आंसर शीट ही नहीं जांच किया जाएगा, यानी कि आपकी जो कैंडिडेचर होगी वह वहीं समाप्त कर दी जाएगी। इसका जो दूसरा भाग है, दूसरे भाग में हम देख लेते हैं कि क्या क्या है इसमें। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर भी प्रदर्शित हो रहा होगा ये, तो इसमें सामान्य रूप से सामान्य अध्ययन के प्रश्न आएंगे, GS के प्रश्न रहेंगे, रीजनिंग के प्रश्न रहेंगे, हिंदी के और इंग्लिश के। कितने कितने प्रश्न रहेंगे? 25, 45, 55, 55। तो यहाँ देखिए पहला जो था पार्ट उसके बारे में बता दिया। जो दूसरा पार्ट होगा पेपर का, इसी के आधार पे कट ऑफ बनेगा। इसमें देखिए GS के यानी कि जनरल स्टडीज़ के 25 प्रश्न आएंगे, रीजनिंग के 45 क्वेश्चन आएंगे और हिंदी के 55 क्वेश्चन और इंग्लिश के सामान्य इंग्लिश के 55 क्वेश्चन आएंगे। कुल मिलाकर यदि देखा जाए तो 5, 5, 10, 5, 15, 5, 20 और 5, 5, 10, 10, 4, 14, 15, 16, 17, 18, 180, यानी कि जो सेकंड पेपर आप लोगों का होगा वो 180 क्वेश्चन इसमें आएंगे और 180 नंबर का यह पेपर होगा, यानी कि हर एक प्रश्न जो होगा वह 1 नंबर का होगा और 1/4 का माइनस मार्किंग इसमें भी होगा। यदि आप 4 प्रश्न गलत कर देते हैं तो आपका जो 1 सही होगा वो भी कट जाएगा। दूसरी बात यह है कि ये तो क्वालिफाइंग नेचर का था, इसमें आप क्वालिफाई हो जाएंगे तो आपका जो आगे कट ऑफ बनेगा, यानी कि आप टाइपिंग टेस्ट में बैठेंगे या नहीं बैठेंगे ये निर्धारित करेगा आपका सेकंड पार्ट का पेपर जो होगा, जो 180 नंबर का होगा। ये हो गया। अब मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे कि अब जब 180 नंबर का ये जो पेपर होगा, हाँ, और अभी मैं बात कर रहा था इसमें टाइपिंग के बारे में कि इसमें देखिए हिंदी जो टाइपिंग है वो अनिवार्य मांगा गया है और इंग्लिश टाइपिंग आपको आना चाहिए। तो इसके बारे में हम समझते हैं। देखिए इसमें हिंदी टाइपिंग इसलिए अनिवार्य कहा गया है। हिंदी टाइपिंग आपका कितना मांगा गया है? 30 शब्द प्रति मिनट, यानी कि इतना हिंदी की टाइपिंग आपको आनी ही चाहिए। यदि आप हिंदी में टाइपिंग नहीं कर पाते हैं तो आपका जो क्या होगा, आपका जो कैंडिडेचर होगा वो समाप्त हो जाएगा, यानी कि आप छाड़ दिए जाएंगे इस वैकेंसी से। ठीक है, तो हिंदी में आपको टाइपिंग आनी ही चाहिए, ये अनिवार्य यहाँ पे बताया गया है। आप उसमें भी देखेंगे तो वहाँ पे अनिवार्य लिखा हुआ आया है। दूसरी बात करते हैं हम इंग्लिश की। इंग्लिश की टाइपिंग अनिवार्य नहीं है, लेकिन इंग्लिश की टाइपिंग आपको नंबर प्रदान करेगी। इंग्लिश की टाइपिंग जो होगी वह 35 शब्द प्रति मिनट होगी। 35 शब्द प्रति मिनट यदि आप इंग्लिश में टाइप कर लेते हैं
तो आपको 20 नंबर और मिल जाएगा। आपको समझना होगा हिंदी अनिवार्य है, यानी कि हिंदी टाइपिंग आपको करना ही करना है। यदि आप हिंदी टाइपिंग में फ़ेल हो जाते हैं तो इंग्लिश टाइपिंग करिए चाहे ना करिए कोई मतलब नहीं है, आप छाड़ दिए जाएंगे। जब हिंदी टाइपिंग आप कर लेंगे और फिर आपके इंग्लिश का जो एग्ज़ाम होगा, तो इंग्लिश के एग्ज़ाम में यदि आप 35 शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग कर लेते हैं तो आपको 20 अंक मिल जाएगा। और अगर नहीं कर पाते हैं, देखिए अगर मान लीजिए इंग्लिश नहीं कर पाते हैं तो एक जो 180 नंबर का पेपर है इसके आधार पे आपका फाइनल कट ऑफ बनेगा। और यदि आप इंग्लिश टाइपिंग 35 शब्द प्रति मिनट कर लेते हैं तो आपका जो फाइनल कट ऑफ बनेगा वो अब 200 नंबर पे बनेगा, यानी कि 20 नंबर इसका भी जुड़ जाएगा। यदि नहीं कर पाएंगे तो नहीं जुड़ेगा, यदि कर पाएंगे तो जुड़ जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं हम हिंदी टाइपिंग की। तो हिंदी टाइपिंग जो आपकी होगी वो कृति देव में होगी। कृति देव में आपकी हिंदी टाइपिंग करनी होगी आप लोगों को, और इसका जो फॉन्ट होगा वो 10 या 16 होना चाहिए। ठीक है, हिंदी टाइपिंग आपका इतना होना चाहिए, और इंग्लिश तो आप लोग का जो सामान्य टाइपिंग होता है उसी प्रकार से होगा। तो चलिए आइए देखते हैं कि आगे कौन सी जानकारी इसमें दी गई है। चलिए बात कर लेते हैं हम फीस की। तो इसमें देखिए फीस दिया हुआ है कि आरक्षित श्रेणी उत्तर प्रदेश के आर्थिक रूप से कमज़ोर और अन्य पिछड़ा वर्ग हेतु 1180 रुपये फ़ीस लग रहा है। यानी कि यदि फ़ीस की बात करें तो हम यहाँ पे जनरल हो गया, ओबीसी हो गया और ईडब्ल्यूएस हो गया, इन्हें 1180 रुपये देने होंगे। ठीक है, 1180 रुपये है, और साथ में इनके साथ और जो भी हैं, यानी कि इसके साथ और जो बच जाते हैं, यानी कि एससी और एसटी कैंडिडेट को 826 रुपये 826 रुपये देना होगा। और यदि कोई विकलांगजन है, कोई दिव्यांगजन है, तो उन्हें केवल 12 रुपये देना होगा फीस चार्ज के रूप में। एक बस यही जानकारी थी। अब इसके अलावा सब जानकारी कंप्लीट हो चुकी है। और एक बात और मैं बताना चाहूँगा कि इसका जो लास्ट डेट है वह 12/9/2022 है, यानी कि आपके फ़ीस जमा करने और एप्लीकेशन फॉर्म पूरा करने दोनों का डेट जो है वह 12/9/2022 है। लेकिन यदि आप एसबीआई के चालान सिस्टम से इस फीस को जमा करते हैं तो आपको 2 दिन एक्स्ट्रा मिल जाएगा, तब आप 14 सितंबर 2022 तक इसके फॉर्म को भर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको जानकारी समझ में आ गई होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब हम नई वीडियो लेकर आएँ तो उसकी जानकारी हो सके। यदि किसी प्रकार की कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।